बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू कैटल मार्केट कराची एंड पाकिस्तान मीडिया टुडे। फ्रेंड्स, इस वक्त मैं अफरीदी कैटल फार्म पर मौजूद हूँ और आपको इनकी 2019 की 2019 की बकरा ईद की कलेक्शन दिखा रहा हूँ। एक से बढ़कर एक बछड़ा है माशाल्लाह। ब्राउन एंड वाइट झालर देखें, इनकी सीना देखें माशाल्लाह यार, इस बछड़े का ज़बरदस्त अबलक बछड़ा है। ऑसम ब्यूटी है माशाल्लाह से। माशाल्लाह माशाल्लाह, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपको सारा कलेक्शन दिखाऊंगा इंशाल्लाह। देखें ज़रा, आगे और बछड़े भी आ रहे हैं, एक से बढ़कर एक है माशाल्लाह से। ओए होए होए, मोज़ा प्रिंट में है, वाइट मोज़ा प्रिंट में देखें। माशाल्लाह माशाल्लाह, कमेंट ज़रूर कीजिए। बेहतरीन, थोड़ा यूँ करो यार, आरो को। सही है। माशाल्लाह माशाल्लाह, एक और ब्राउन एंड वाइट अबलक। सीना देखें यार, कैसा सीना बना हुआ है बछड़े का। थोड़ा सा जूम करके दिखाऊंगा। अरे मुँह वीडियो पसंद लगी तो काइंडली इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। और मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए मेरा चैनल कैटल मार्केट कराची और पाकिस्तान मीडिया टुडे दोनों चैनल्स सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम।